Good morning, 11th class. How are you all? Hope you all are good. Okay, so class, we were on our chapter number 1 of history, that is from the beginning of time. And we just had a kind of discussion on, first of all, how did people believe that yes, human beings have evolved and they are not something that were present from the starting in the same kind of, with same kind of structure and with same kind of, you can say, the whole the way they are present today. Matlab aaj jaise present hai, as it is, aisa nahi tha ki unka origin ho gaya tha, but they were actually, they went through a very big time span of evolution. So this is what we did basically during our first classes, where we saw that initially it was difficult for people to accept it, because jo earlier notions the ki human jo origin hai wo directly human origin hi hua tha, koi evolution nahi hua tha, as opposed to our religious texts. But then slowly and gradually people started believing it after getting few of the evidences. Initially negate kiya usko, बाद में चार्ल्स डार्विन की जब ओरिजिन ऑफ स्पीशीज आई, देन पीपल फाइनली एक्सेप्टेड ऑल दीज थिंग्स एंड पीपल वर नाउ अंडरस्टैंडिंग दैट यस, ह्यूमन बीइंग्स डिड इवॉल्व एंड हैड अ बिग फेज ऑफ एवोल्यूशन. सो इन आवर प्रीवियस क्लास वी एक्चुअली सॉ अबाउट फ्यू ऑफ द इम्पॉर्टेंट प्रीकर्सर्स ऑफ मॉडर्न ह्यूमन बीइंग्स, यानी जो मॉडर्न ह्यूमन बीइंग्स हैं उनसे पहले किस टाइप के क्रीचर्स थे जिनसे ह्यूमन बीइंग्स डेवलप हुए थे, कौन सी स्पीशीज थे. सो वी बेसिकली स्टडीड अबाउट द प्राइमेट्स, देन वी टॉक्ड अबाउट होमोनॉइड्स, देन वी टॉक्ड अबाउट होमोनिड्स, कि क्या मेजर डिफरेंस था अबाउट बिटवीन द होमोनॉइड्स एंड द होमोनिड्स. ओके, उसके बाद हम ये देखेंगे, इन आवर प्रीवियस क्लास वी ऑल्सो डिड हैव अ काइंड ऑफ डिस्कशन ऑन हाउ वेरियस you can say parts of the ancient humans changed and in what phases did they change, kis tarike se major change tha between the different species of the precursors of modern human beings, kaise skull size change hua tha, jaw size kaise change hua tha, brain size, the shape of eyes and nose, ye sari cheeze kaise develop hui thi. This is what we have already, you can say, already discussed during our classes. Not only about these skulls and you can say teeth, etc., but we did also talk about the gripping power. Okay, ki hand ka jo use hai wo kaise change hua, kind of, we can say ki jis type se jo pehle chimpanzee kaise cheezon ko hold karte the, kis tarike se unka precision group tha, uske baad homonoid mein kya change, homonid mein kya hai, then human animal, theek hai. To precision, power grip, in sab ke bare mein humne padha tha in our previous class. And before winding up our previous class, we did had a discussion on that finally people did, when they were doing lot of research, there were two lines of evidences. Few people obviously said ki Africa jo hai wahi pe origin hua tha homonids ka, to usse related do evidences hamare paas. Sabse pehli ye cheez hai ki jo Australopithecus hai, Australopithecus is basically belong, you can say a subdivision of homonids, theek hai. To ye jo hai inke hamare paas jo present day hum yahan pe dekhenge ki evidences jo hai African एप्स जो है बेसिकली उनका बहुत कुछ सिमिलैरिटी है इन होमोनिड से. और सेकेंडली ये जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस है, इनके जो हमें रिमेन्स मिले हैं, जो इनके फॉसिल्स मिले हैं, वो 5.6 मिलियन इयर्स अगो वाले हैं. सो दैट मींस क्लियरली बाकी वर्ल्ड में जितनी भी जगह पे हमें ऐसे एविडेंसेस मिले हैं वो सबसे पुराने हैं 1.8 मिलियन इयर्स अगो, जबकि अफ्रीका में जो हमें मिले हैं वो है 5.6 मिलियन इयर्स अगो. सो क्लियरली वी कैन से कि सबसे पहला ओरिजिन यहीं पे हुआ होगा. ओके, सो अगेन वी विल जस्ट क्विकली डू इट कि दो एविडेंसेस कौन से हैं. फर्स्ट है कि अफ्रीकन एप्स जो हैं उनमें बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो क्लियरली हम रिलेट कर सकते हैं टू द होमोनिड्स. एंड जो हमारा सेकेंड वाली चीज है वो ये है कि ईस्ट अफ्रीका में जो हमें फॉसिल्स मिले हैं होमोनिड के, बेसिकली
ऑस्ट्रेलोपिथेकस के वो 5.6 मिलियन ईयर्स अगो टाइम पीरियड को हम डेट करते हैं, वेयर एज बाकी ऑल ओवर द वर्ल्ड जितने भी हमें एविडेंसेस मिले हैं वो 1.8 मिलियन ईयर से पहले। ठीक है, इतना हमने ऑलरेडी कर लिया है। नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट यू कैन से पार्ट ऑफ द सेम टॉपिक। अब हम देखते हैं जब हम होमोनिड्स की बात करते हैं तो होमोनिड्स बेसिकली बिलोंग करते हैं टू अ फैमिली ऑफ होमोनिडे। ठीक है, यानी एक होमोनिडे ग्रुप है जिसमें जिसका ही एक हम बोलेंगे पार्ट है। कौन? होमोनिड्स। होमोनिडे हम बेसिकली पूरे उस स्पीशी और पूरे उस ग्रुप को, स्पेसिफिकली उस ग्रुप को नेम दे देते हैं जिसमें सारे फॉर्म्स ऑफ ह्यूमन बीइंग्स जो है उसका पार्ट है। That means होमोनिडे जो है इनका सारे के सारे जितने भी ह्यूमन फॉर्म्स है, ह्यूमन बीइंग्स है, वो इसका पार्ट है। तो ऑब्वियसली होमोनिड्स जो है ये भी इसी का पार्ट है, इसी फैमिली को बिलोंग करता है। अब तो फिर होमोनिडे के अंदर ऑब्वियसली बहुत सारे अलग अलग टाइप के हम बोलेंगे ह्यूमन बीइंग्स के फॉर्म है। होमोनिड्स जो हम बात करते हैं, होमोनिड्स के स्पेसिफिक डिस्टिंक्टिव कैरेक्टरिस्टिक विद इन दिस ग्रुप क्या है कि इनका ब्रेन साइज बड़ा है, इनका अपराइट पोस्चर है, बायपेडल लोकोमोशन है और स्पेशलाइजेशन ऑफ हैंड्स। वी हैव अर्लियर आल्सो स्टडीड कि होमोनिड्स जो है उनका ब्रेन साइज बड़ा था, वो स्ट्रेट चलते थे, बायपेडल लोकोमोशन था, अपराइट पोस्चर था और स्पेशलाइजेशन ऑफ हैंड्स। यू मे थिंक मेनी टाइम्स कि जब हम बायपेडल लोकोमोशन की बात करें तो हम बाय बाय क्यों बोले अपराइट पोजिशन, बिकॉज इफ यू सी फ्यू ऑफ द पिक्चर्स हम देखेंगे किसी किसी में वो लोग बायपेडल हो गए हैं बट स्टिल थोड़े बेंड हैं। ठीक है, थोड़ा दे आर नॉट वॉकिंग स्ट्रेट, तो इसीलिए हम बोलते हैं इनका ब्रेन साइज भी बड़ा था, अपराइट पोस्चर था, बायपेडल लोकोमोशन था और स्पेशलाइजेशन ऑफ हैंड्स भी थे। ठीक है, तो होमोनिड से रिलेटेड ही हम और चीजें पढ़ लेते हैं। अब जो होमोनिड्स है इनको भी फर्दर डिवाइड किया गया है इनटू ब्रांचेस नोन एज जीनस, मतलब बेसिकली सब डिविजन। होमोनिड्स की भी और सब डिविजन हुई है जिसमें से बहुत सारे हैं पर सबसे इंपॉर्टेंट जो है जो हम पढ़ेंगे वो है ऑस्ट्रेलोपिथेकस एंड होमो। एज यू कैन क्लियरली सी इन योर ऑन योर स्क्रीन, जस्ट नोटिस दैट जो होमोनिड्स है इनके सब डिविजन अगर हम करें तो हमारे पास दो इंपॉर्टेंट ग्रुप्स हैं, ऑस्ट्रेलोपिथेकस एंड होमो। अब हम क्या करते हैं, ऑस्ट्रेलोपिथेकस और होमो जो हैं उनको भी आपस में कंपेयर कर लेते हैं। ठीक है, नाउ ईच ऑफ दीज ऑब्वियसली टर्न इंक्लूड सेवरल स्पीशीज, ये भी आगे और सब डिवाइडेड होंगे। ठीक है, ये भी आगे सब डिवाइडेड होंगे और फिर उनका हम देखेंगे कैसे एवोल्यूशन हुआ है। सो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इफ वी वॉन्ट टू अंडरस्टैंड द काइंड ऑफ एवोल्यूशन, या फिर अगर हम चाहते हैं कि हम जो डिफरेंसेस हैं बिटवीन दीज टू पार्ट्स और सब पार्ट्स ऑफ होमोनिड्स वो भी देख लेते हैं। तो मेजर डिफरेंस अगेन ऑस्ट्रेलोपिथेकस और होमो में जो है वो है तीन चीजों से रिलेटेड। एक तो है उनकी ब्रेन साइज, जॉस एंड टीथ। क्योंकि देखो ये होमोनिड्स में से ही निकले हैं दोनों, तो सिमिलैरिटी तो होगी, पर जब हमने इनको अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है यानी होमोनिड्स को दो में डिवाइड किया तो ऑब्वियसली डिफरेंसेस भी होंगे। दैट इज व्हाई ऑब्वियसली हमने इनको अलग अलग किया है, अलग कैटेगरी में किया और सेम में नहीं पड़े। तो मेजर डिफरेंस इनके किन किन में है, तो ब्रेन के साइज में है, जॉस के स्ट्रक्चर में है और टीथ के साइज में। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि ऑब्वियसली जब हमने पहले भी डिस्कस किया था तो हमें पता है जो पहले ऑस्ट्रेलोपिथेकस है तो कंपैरेटिवली ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो है उनका ब्रेन साइज क्या होगा, कंपैरेटिवली स्मॉलर होगा। जॉस जो है वो हैवियर होंगे और टीथ भी क्या होंगे, बड़े होंगे।
ये सारे किसके फीचर्स हैं? ऑस्ट्रेलोपिथेकस के. अगेन जस्ट रिमेम्बर, इफ वी रिमेम्बर द सीक्वेंस तो चीजों को याद करना इतना मुश्किल नहीं होगा. ऑस्ट्रेलोपिथेकस पहले आए थे, तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो है उनका ब्रेन साइज भी छोटा था, उनके जॉस बड़े थे. जॉस बड़े होते हैं तो ऑब्वियसली ब्रेन साइज छोटा होता है, और लार्ज जो है इनके टीथ थे. वेयर एज अगर होमो की बात करें तो होमो में ब्रेन साइज बड़ा था, जॉस थोड़े हम बोलेंगे स्मॉलर जैसे थे, लेस हैवियर थे, और जो टीथ है वो भी इनके कंपैरेटिवली स्मॉल हो गए. तो ये जो तीन चीजें हैं ये हमें ध्यान रखनी चाहिए, और ये हमें समहाउ बताते हैं कि अगेन जैसे जैसे टाइम पीरियड बढ़ता है ना, वैसे वैसे क्या होता है कि चीजों में इम्प्रूवमेंट आती है. और अगर इम्प्रूवमेंट आएगी ना तभी वो सर्वाइव कर पाएंगे, ऑब्वियसली तभी वो आगे जाके और इवॉल्व होके सस्टेन कर पाएंगे, अदरवाइज मुश्किल हो जाएगा, जैसा कि हम आगे देखेंगे ऑस्ट्रेलोपिथेकस के साथ होगा. ठीक है, ऑन योर स्क्रीन अगेन यू कैन हैव अ काइंड ऑफ कंपैरेटिवली स्टडी. ऐसे तो हम होमो इरेक्टस और होमो सेपियंस और आगे पढ़ेंगे, पर ये जो होमो इरेक्टस और होमो सेपियंस है ये होमो का ही पार्ट है. होमो आगे जब डेवलप होंगे, इवॉल्व होंगे, तो हम देख सकते हैं ऑस्ट्रेलोपिथेकस और होमोज जो हैं उनमें डिफरेंस काफी है इन टर्म्स ऑफ देयर ब्रेन साइज, जॉ एंड टीथ. ठीक है, एंड एज द एरो शोज जॉ एंड टीथ जो है वो स्मॉलर हो जाते हैं, एंड जो ब्रेन है हमारा वो बड़ा हो जाता है. समवेयर ये जो नीचे स्कल दिख रहा है इसमें यू कैन नोटिस कि ये जो स्कल है ऐसे लगता है कि ये थोड़ा थोड़ा चिंपैंजी के जैसा है. ठीक है, कुछ कुछ ऑस्ट्रेलोपिथेकस का स्ट्रक्चर ऐसा लगता था. ठीक है, यानी चिंपैंजी से भी थोड़ी बहुत सिमिलैरिटी थी. सो नाउ वी मूव ऑन टू द यू कैन से नेक्स्ट, इसी से रिलेटेड, बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट ऑस्ट्रेलोपिथेकस एंड वी आर टॉकिंग अबाउट यू कैन से जो हम बाकी चीजें पढ़ रहे हैं रिगार्डिंग होमो एंड दी अदर, उन्हीं को हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं. ठीक है, सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट. अगर हम ये देखें कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस और होमो में ठीक है ये डिफरेंसेस है, एंड एज आई सेड कि जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस है वो पहले आए थे कंपेरेटिवली होमो से, तो पहले ऑस्ट्रेलोपिथेकस के बारे में ही हम पढ़ लेते हैं. पहले तो हमने नेमिंग कैसे की. यू मे बी थिंकिंग ये कैसा नाम है ऑस्ट्रेलोपिथेकस, या मन में आ रहा होगा कहीं ऑस्ट्रेलिया से कुछ रिलेटेड तो नहीं है, पर ये तो अफ्रीका में मिले थे, है ना. एक्चुअली में साइंटिस्ट नेमिंग कैसे करते हैं स्पीशीज की, लैटिन और ग्रीक वर्ड्स ही यूज होते हैं जनरली. वेन एवर यू विल टॉक ऑफ सच काइंड ऑफ टर्म्स, नॉट ओनली इन हिस्ट्री बट इवन इन एनी ऑफ द साइंस सब्जेक्ट और एनी अदर, इवन लॉट ऑफ लिटरेचर या ज्योग्राफी, एनी सब्जेक्ट तो हम देखेंगे ज्यादातर लैटिन या ग्रीक वर्ड्स ही यूज होते हैं, बिकॉज दीज वर द पीपल हु स्टार्टेड विद सर्टेन काइंड ऑफ रिसर्च. तो ऑब्वियसली ओरिजिनल जो लैटिन और ग्रीक वर्ड्स यूज करते हैं ये. तो अगर हम देखें ऑस्ट्रेलोपिथेकस का, तो ये जो नाम है इट हैज कम फ्रॉम टू वर्ड्स, लैटिन वर्ड ऑस्ट्रेल विच मीन्स सदन, और ग्रीक वर्ड्स पिथिकोस जिसका मतलब होता है ए. ठीक है, यानी दो वर्ड से मिला है ये, लैटिन वर्ड ऑस्ट्रेल और जिसका मतलब होता है सदन, और ग्रीक वर्ड पिथिकोस जिसका मतलब होता है ए, यानी सदन ए. ठीक है, ये नेम इसीलिए दिया गया था बिकॉज एक तो अर्लीस्ट फॉर्म ऑफ जो इनका हम देखेंगे ना, इनका स्ट्रक्चर जो है ऑस्ट्रेलोपिथेकस का, बहुत ज्यादा इनमें फीचर्स है एप जैसे. ठीक है, और सदन में मिला था, मतलब अगर जो हम यूरोपियंस की बात करें उनके हिसाब से अफ्रीका की साइड मिलता तो उन्होंने सदन एप नाम दे दिया इसको. और अगेन आई रिपीट इट, एप क्यों आया है, क्योंकि बहुत सारे फीचर्स थे वो एप जैसे थे, जैसे कि स्मॉल ब्रेन साइज अगर हम होमो से कंपेयर करें तो, जो उनके बैक टीथ थे वो लार्ज थे, और जो हैंड्स का उनका हम बोलेंगे फ्लेक्सिबिलिटी जो थी जिस हिसाब से वो यूज करते थे वो भी थोड़ा सा रिस्ट्रिक्टेड था, लिमिटेड था. तो बिकॉज दे हैड सो मेनी फीचर्स ऑफ एप तो इसीलिए एप तो बोलेंगे ही उनको. बट सिर्फ एप की बात नहीं है, क्योंकि उस एरिया में मिला था इसीलिए दे ऑल्सो कॉल इट एज द सदर्न एप.
तो इससे नाम आया था हमारा ऑस्ट्रेलोपिथेकस. ठीक है, तो समवेयर इफ यू वांट टू रिमेम्बर हाउ टू रिमेम्बर इट, जैसे ऑस्ट्रेलिया है तो वो भी सदर्न हेमिस्फेयर की साइड है, तो उसकी भी नेमिंग साउथ उस टर्म के हिसाब से हुई थी, तो ऐसे याद कर सकते हो सदर्न. ठीक है, नाउ सो फाइनली वी नो दैट द नेम वॉज गिवन बिकॉज द अर्लिएस्ट फॉर्म ऑफ ह्यूमंस दैट इज दीज ऑस्ट्रेलोपिथेकस स्टिल रिमेन मेनी फीचर्स ऑफ द एप, सच एज रिलेटिवली ब्रेन साइज, small brain size in comparison to homo, large back teeth and limited flexibility of hands. ठीक है, उसके साथ साथ इनकी जो upright walking थी वो restricted थी, बहुत ज्यादा नहीं ये लोग चलते थे सीधा. और because ऐसा क्यों, because ये अपना बहुत time किस पे spend करते थे, time पे, sorry trees पे. How do we know about that? जो hand का size है ना, जो हमारा हैंड जिस हिसाब से मूव करता है, उनका हैंड का स्ट्रक्चर ऐसे था कि वो ब्रांचेस को अच्छी तरीके से होल्ड कर सके, और उनके हाथ जो है वो इस टाइप से मूव करते थे, एकदम फ्लेक्सिबल थे, जैसे कि वो ट्रीज पे बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, उनके स्ट्रक्चर से हमें पता चल जाता है. इसका मतलब वो लोग अपराइट जो उनकी वॉकिंग वो भी पॉस्चर से पता चल जाता है, और उनके जिस हिसाब के स्ट्रक्चर है उस हिसाब से अपराइट वॉकिंग रिस्ट्रिक्टेड थी, और वो बहुत सारा टाइम किस पे स्पेंड करते थे, ट्रीज पे. सो इसीलिए हम बोलते हैं कि इनमें बहुत सारे ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स थे जो हम बोल सकते हैं कि जो एप्स जैसे थे. और जब हम बार बार बोलते हैं कि इनका स्ट्रक्चर या जो बॉडी का हम बोलेंगे बोन्स का स्ट्रक्चर और बाकी बॉडी का भी स्ट्रक्चर इस टाइप से था कि ये ज्यादा टाइम ट्रीज पे स्पेंड करते थे, तो हम ये कैसे बोल सकते हैं. देखो इनके जो फोर लिम्स होते थे, पहली बात तो वो बहुत लंबे होते थे, सो दैट मींस यानी कि वो एक ट्री से दूसरे ट्रीज में जाने में उनकी हेल्प करते थे. ठीक है, हैंड जो है उनके कर्व्ड होते थे, फुट बोन्स इस तरीके से होते थे कि हम पता कर सकते हैं कि ये जो है मतलब अपराइट पोजिशन नहीं थी, और जनरली टाइम स्पेंड ट्री पे ही करते थे. इनके जो एंकल के जॉइंट्स हैं वो इस टाइप से थे जिनको हम इजीली पता कर सकते हैं, ऑब्वियसली स्कॉलर्स वगैरह, कि ट्री के लिए ही सूटेड है. यानी जो लोग ट्रीज पे, जो लोग बोल रही हूँ मतलब जो एनिमल्स या जो स्पीशीज ट्रीज पे रहते हैं ना, उनके जैसे स्ट्रक्चर होना चाहिए बॉडी का, वैसा ही उनका स्ट्रक्चर था. सो ये तो इससे हमें पता चल जाता है कि इनमें बहुत सारे एप लाइक स्ट्रक्चर्स थे, बहुत ज्यादा ये अभी भी क्या थे, ट्री के ऊपर ही अपना ज्यादा टाइम स्पेंड करते थे. और धीरे स्लोली एंड ग्रेजुअली हम देखेंगे विद टाइम टूल मेकिंग भी डेवलप हुई धीरे धीरे, फिर उन्होंने लॉन्ग डिस्टेंस वॉकिंग भी स्टार्ट की, और थोड़ी ज्यादा हम बोलेंगे अमाउंट में की पहले कम करते थे, पहले कम वॉकिंग करते थे, सिर्फ थोड़े डिस्टेंस पे ही करते थे, अब इन्होंने लॉन्ग डिस्टेंस वॉकिंग शुरू कर दी, जिसके कारण धीरे धीरे इनमें ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो अब इवॉल्व और डेवलप होंगे, ओके, एज कंपेयर टू द अर्लियर टाइम्स. सो हियर वी हैव बेसिकली डिस्कस अबाउट ऑस्ट्रेलोपिथेकस कि क्या इनके कैरेक्टरिस्टिक्स थे, पहले इनकी नेमिंग क्या थी, और इनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे वो हम इतने कॉन्फिडेंस से कैसे बोल सकते हैं कि ये इनके पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स थे, हमें क्या क्या एविडेंसेस मिले हैं रिगार्डिंग द वेरियस काइंड ऑफ यू कैन से जो इनके बॉडीली स्ट्रक्चर है, उससे हमने बहुत सारी चीजें पता कर ली है. नाउ वी ऑल्सो नीड टू हैव अ काइंड ऑफ डिस्कशन अबाउट हाउ इट वॉज डिस्कवर्ड, बिकॉज हम ऑस्ट्रेलोपिथेकस की ही बात करते हैं, तो वी हैव काइंड ऑफ फ्यू यू कैन से एविडेंसेस जिसमें जिन लोगों ने इनके स्कल को या इनके फॉसिल्स को डिस्कवर किया था उन्होंने कुछ चीजों के बारे में बताया है. एंड देयर इज अ बॉक्स दैट इज गिवन इन योर बुक ऑन पेज नंबर 12. सो वी विल जस्ट गो थ्रू इट सो दैट वी ऑल्सो हैव एन आइडिया कि कैसे डिस्कवरी हुई. सो दिस इज अ प्लेस ऑल्डुवाई वॉच, ठीक है, जो वॉज डिस्कवर्ड इन अर्लियर 20th सेंचुरी बाय अ जर्मन बटरफ्लाई कलेक्टर. ठीक है, पहले तो इस जगह को डिस्कवर एक बटरफ्लाई कलेक्टर थे, उन्होंने किया था,
उसके बाद धीरे धीरे इस एरिया को आइडेंटिफाई या ज्यादा इसको किस के कारण जानने लग गए, वो थे मैरी एंड लुईस लीक, जिन्होंने 40 इयर्स तक इस जगह पे काम किया आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशन की, बिकॉज दे वॉन्टेड टू फाइंड सर्टन काइंड ऑफ एविडेंसेस ऑफ द अर्लियर ह्यूमन. ठीक है, सो अगेन हमें ये यहाँ पे समझने की जरूरत है कि दिस वॉज द एरिया जहाँ पे अब इनको कुछ आइडिया हो गया था कि कुछ ना कुछ तो यहाँ पे अपने को मिलेगा ही मिलेगा. सो दिस इज बेसिकली यू कैन से एरिया इन तंजानिया. ठीक है, तंजानिया के अराउंड है ये एरिया, और यहाँ पे हमें एविडेंस मिला था इसका ऑस्ट्रेलोपिथेकस की, जिसकी हम स्टोरी पढ़ते हैं. ठीक है, तो दिस एरिया अगेन इसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल में पढ़ लेते हैं. नाउ ये जो एरिया है हमारी, यहाँ पे क्या हुआ, ये जो मैरी और लुईस सिटी है, ये बहुत टाइम से आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशन कर रहे थे. ठीक है, और कुछ एक्साइटिंग डिस्कवरीज भी उन्होंने की. तो एक ऐसी डिस्कवरी के बारे में लुईस लीकी ने लिखा था. ठीक है, उन्होंने बोला उस एक पर्टिकुलर दिन जिस दिन डिस्कवरी हुई थी, उस दिन एक्चुअली उनके हेडेक हो रहा था और स्लाइट फीवर भी था. तो ऑब्वियसली वो जाना चाहते थे एक्सकवेशन वाली जगह पे, कैंप पे, पर मतलब उनको लग रहा था बिकॉज ही वॉज नॉट फीलिंग वेल. सो ही फाइनली एग्रीड कि ठीक है, आई विल स्टे इन द कैंप एंड आई विल नॉट गो टू द एक्सकवेशन साइट. ओके, विथ वन ऑफ अस आउट ऑफ द कमीशन, इट वॉज इवन मोर वाइटल. मतलब दो मेन लोग हैं तो एक अगर कैंप में है तो दूसरे को ऑब्वियसली जरूरी है जा. तो इन लोगों ने अगेन अपना एक्सकवेशन स्टार्ट किया. बेसिकली मैरी जो है वो गई और उन्होंने अपने जो दो डॉग्स हैं सैली और टॉर्च, उनके साथ गई थी, और लैंड रोवर बेसिकली एक जीप लाइक व्हीकल है वहां पे गए और उन्होंने वहां पे एक्सकवेशन स्टार्ट कर. और यहाँ पे ये जो है इनका रेस्टलेस सा डे हो रहा था, और मतलब ऐसे ये लेटे हुए थे, एंड देन फाइनली ऐसे हुआ कि ही डोज्ड ऑफ, मतलब नींद आ गई थी इनको. फिर इनको अचानक से आवाज आई कि जो लैंड रोवर है वो बहुत फास्ट स्पीड में कैंप की तरफ आ रहा है. तो जब इन्होंने ये देखा कि बहुत फास्ट स्पीड से कैंप की तरफ आ रहा है, तो वो मतलब ही सडनली थॉट कि पता नहीं क्या हो गया होगा, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि वहां पे ना इतने सारे स्कॉर्पियोज हैं तो किसी स्कॉर्पियो ने भाई उनको बाइट कर दिया हो और इसलिए वो जल्दी जल्दी आ रहे हैं कैंप की तरफ, या फिर वहां पे भाई बहुत सारे स्नेक्स भी हैं तो क्या पता वो डॉग की नजरों से बच के किसी स्नेक ने बाइट कर दिया हो मैरी को. तो ही वॉज एक्चुअली अ लिटिल बिट इन डिलेमा कि पता नहीं क्या हो गया. और लैंड रोवर एकदम फास्ट स्पीड में आई और आके एकदम रुक गई. एंड मैरी जो है वो तेज तेज बोल रही थी कि देखो वी आई हैव गॉट हिम, आई हैव गॉट हिम. और मतलब पर ये जो इन्होंने तो देखा लुई ने कि भाई ही वॉज ऑलरेडी इन दैट कंडीशन की मतलब थोड़ा हेडेक हो रहा था और एकदम अचानक से उठे थे नींद से, तो ही कुड नॉट अंडरस्टैंड कि क्या बोल रही है. तो ही टोल्ड हर क्या हो गया, व्हाट डिड यू गेट, क्या हो गया तुम्हें, क्या क्या मिल गया, या कहीं कुछ लगी तो नहीं, आर यू हर्ट और व्हाटएवर, व्हाट हैज हैपेंड एक्चुअली, व्हाई आर यू बिहेविंग लाइक दिस. तो उसने बोला, मैरी ने बोला कि हिम द मैन, आवर मैन, हमें मिल गया वो जिसके लिए हम 23 इयर्स से क्या कर रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, जल्दी आओ, आई हैव फाउंड हिज टीथ. मतलब मुझे उसके टीथ का स्ट्रक्चर मिल गया है. ठीक है, सो हेयर वी कम अक्रॉस फ्यू इंस्टेंसेस. हमने तो एक ही एग्जाम्पल पढ़ा, कैसे अलग अलग एविडेंसेस कलेक्ट किए होंगे इन्होंने, कैसे किस तरीके से फाइनली इन्होंने क्या किया होगा उसको, मतलब समवेयर उसको उस पर रिसर्च करके ये पता किया होगा कि ये पर्टिकुलर जो हमारा ये स्कल है या ये जो टीथ है या ऑस्ट्रेलोपिथेकस के हैं या किसके हैं, ऐसे करके पूरा एक एविडेंस और पूरा एक इन्होंने उससे रिलेटेड अपने को एक तरीके से एक डिस्क्रिप्शन दिया है अबाउट द डिस्कवरी ऑफ ऑस्ट्रेलोपिथेकस बाय मैरी एंड लुईस लीकी. ठीक है, सो और कैसे बोल रहे हैं, जस्ट इमेजिन 23 इयर्स से वो लोग इसी चीज को ढूंढ रहे हैं एंड फाइनली द
17 जुलाई 1959 का ये दिन है जिस दिन उनको ये चीजें मिल गई इन तंजानिया। ठीक है, अब हम आ जाते हैं बेसिकली, अब हमने अच्छे से ये समझ लिया है अबाउट ऑस्ट्रेलोपिथेकस। हमने ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो है उससे रिलेटेड हमने समवेयर हम बोल सकते हैं वी हैव स्टडीड अबाउट नॉट ओनली द काइंड ऑफ नेमिंग दैट इज बीइंग डन, नॉट ओनली द काइंड ऑफ यू कैन से बॉडीली स्ट्रक्चर, एंड ये जो है हम कैसे बोल सकते हैं कि ज्यादा टाइम जो है ट्री के ऊपर स्पेंड करते थे, या फिर भाई अपराइट पोजीशन कम थी इनकी, या फिर हम कैसे बोल सकते हैं कि जो ये ऑस्ट्रेलोपिथेकस है इनका किस टाइप का समवेयर जो हम बोलेंगे एवोल्यूशन कैसे हुआ था उसके बाद, है ना। तो ये सारी चीजें जो है ये हमें पता चलती है थ्रू लॉट ऑफ एविडेंसेस। एंड नाउ इफ वी वॉन्ट टू अंडरस्टैंड मोर अबाउट इट, वी ऑल्सो नीड टू नो फ्यू मोर थिंग्स। हमने ये पढ़ा था जब हमने ऑस्ट्रेलोपिथेकस से चीजें पढ़ी थी रिलेटेड, तो हमने टूवर्ड्स दी एंड हमने पढ़ा था धीरे धीरे कुछ कुछ ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स डेवलप हो रही थी। क्यों हो रही थी डेवलप? बिकॉज ऑब्वियसली अब वो लोग जैसे कि लॉन्ग डिस्टेंस वॉकिंग कर रहे थे, उसके बाद उन्होंने बहुत सारी और चीजें जो है धीरे धीरे टूल्स से रिलेटेड ये सारी चीजें जिसके कारण उनकी डेवलप। तो बेसिकली हमें ये पता है ये जो एरिया है ये हमें एक जो और हमने स्पेशल इंसिडेंट कर लिया है अबाउट दिस एरिया जो अफ्रीका के अराउंड है जहाँ पे हमें ऑस्ट्रेलोपिथेकस के एविडेंसेस मिले।